सो हेलो बच्चों, वेलकम टू स्टडीज टुडे। तो आज की वीडियो में हम लोग एक न्यूज़ के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जो CBSE ने अभी हाल ही में रिलीज़ करी है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि CBSE रिलीज एग्ज़ाम प्रिपरेशन कंटेंट फॉर 10th and 12th। CBSE ने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए कंटेंट रिलीज़ किया है जिसको पढ़कर बच्चे तैयारी कर सकते हैं, तो उसी के बारे में आइए आज की वीडियो में ब्रीफली डिस्कस करते हैं। तो न्यूज़ है हमारी CBSE 10th 12th एग्जाम्स 2021। CBSE has released the examination preparation content for the preparation of board exams for the students of 10th and 12th standard. CBSE ने ये content 10th और 12th standard के बच्चों के लिए release किया है। नीचे आते हैं तो लिखा है, In view of the corona epidemic, the Central Board of Secondary Education has released the examination preparation content for 10th and 12th students for the preparation of board exams 2021. With the help of this preparation content, students of 10th and 12th class can easily prepare for the 2021 board examination while staying at home. तो CBSE ने क्यों रिलीज़ किया है, वो चाहता है कि जो 10th और 12th class के बच्चे हैं वो घर पे रहते हुए ही अपने exams की तैयारी कर सकें। This content has been prepared by the National Digital Library of India (NDLI). Regarding the examination preparation content released, it has been told by CBSE that this examination preparation content has been made keeping in mind the board exams to be held in 2021. CBSE ने बताया कि ये जो preparation content release करा गया है, ये 2021 में होने वाले exams को मद्देनजर रखते हुए release किया गया है। उनका पूरा focus है 2021 में जो exams होंगे बच्चों के 2021 में, उसके लिए वो इससे तैयारी कर सकें। This content focuses on all those points which are important for the preparation of the board exams. इस content में उन सभी points पर focus किया गया है जो preparation के लिए ज़रूरी होते हैं। In this content, the complete guideline related to the 2021 board examination is given. और साथ में हमें एक proper guideline भी दे रखे कि 2021 में board exams किस तरह से होंगे, along with chapter wise questions and their answers based on the board exams pattern are also given. Chapter wise questions और उनके answer भी दे रखे हैं, और वो भी किस base पे, कि board exam का pattern किस तरह से होता है उस base पर। Along with this, video lectures of professors of different educational institutions have also been in the content. और इसके साथ में कुछ अच्छे-अच्छे educational institutes के professors द्वारा video lectures भी provide कराए गए हैं। This preparation content has been prepared with the help of these teachers. Let us also tell you that in preparation of this content, the teachers of NCERT, NKV and CBSE along with the help of the toppers of class 10th and 12th have also been taken. हमें बताया जा रहा है कि ये जो प्रिपरेशन कंटेंट है इसमें NCERT के टीचर्स, KV के टीचर्स और CBSE के टीचर्स के साथ साथ जो 10th और 12th क्लास के टॉपर्स रह चुके हैं उन तक की हेल्प ली गई है। According to CBSE, this examination preparation content has also been uploaded on the official website of National Digital Library of India. Along with this, the board has also sent this preparation content to all school, which all school will have to make available to their students. CBSE बता रहा है कि उन्होंने ये content NDLI की official website पे भी upload कराया हुआ है, उसको भी हम अभी ओपन करके दिखा देंगे और इसका हम लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे जिससे आपको आसानी हो उस कंटेंट को अप्रोच करने में। और इसके साथ में CBSE बता रहा है कि उन्होंने प्रिपरेशन कंटेंट को स्कूल्स में ही भेजा गया है, तो स्कूल्स भी आपको अवेलेबल कराएंगे। बेनिफिट्स क्या हैं इसके, पढ़ लेते हैं। इट इज़ बिलीव दैट विद द हेल्प ऑफ दिस प्रिपरेशन कंटेंट 10th एंड 12th स्टैंडर्ड स्टूडेंट्स कैन प्रिपेयर फॉर द बोर्ड एग्जामिनेशन रेगुलरली एट होम इवन आफ्टर द कोरोना एपिडेमिक। हम सबको मालूम है कोरोना चल रहा है जिसकी वजह से स्कूल्स वगैरह सब बंद हैं, तो CBSE का ये मानना है कि ये प्रिपरेशन कंटेंट से जो 10th और 12th स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स होंगे वो आराम से घर पे रह के ही अपने बोर्ड एग्जाम्स की रेगुलर तैयारी कर सकते हैं। With this content, student will also be able to know about the questions asked in the exam and their doubt will also be clear. और ये भी मान रहे हो कि अगर वो इस कंटेंट को पढ़ते हैं तो इससे जितने भी उनके क्वेश्चंस हैं और जो उनके डाउट्स हैं वो भी हम आपके क्लियर हो जाएंगे। तो आइए फटाफट से NDLI ने जो अपनी वेबसाइट पे अपलोड कर रखा है वो भी एक फटाफट से दिखा देते हैं आपको। ये लिंक है, ये लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, तो आप वहाँ से जाके इस वेबसाइट तक पहुँच सकते हैं। तो इसमें देखिए क्लास 10th और क्लास 12th दोनों के ही अलग अलग सेक्शन बने हुए हैं जिसमें बाय सोर्स, बाय कंटेंट टाइप, बाय सब्जेक्ट, इन तीनों तरह से आप अपना कंटेंट, प्रिपरेशन कंटेंट डाउनलोड कर सकते हो।
इसी के साथ ही बच्चों आप आज की वीडियो में एक बोनस टिप देने जा रहा हूँ जो है studiestoday.com के बारे में। तो बच्चों ये वेबसाइट हमारे चैनल की ही वेबसाइट है। इस वेबसाइट में आपको पढ़ने के लिए बहुत सारा फ्री कंटेंट है, सब कुछ। आपको बिल्कुल भी कोई भी सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ फ्री में अवेलेबल है। अगर आप यहाँ पे देख पा रहे हो ये लिखा हुआ है फ्री डाउनलोड्स और साथ में NCERT सॉल्यूशंस, प्रिंटेबल वर्कशीट्स, प्रिंटेबल असाइनमेंट्स, कंसेप्ट, सैम्पल पेपर्स, क्वेश्चन पेपर्स, VBQs, हॉट्स, MCQs, ऑनलाइन टेस्ट, CBSE सिलेबस और NCERT बुक्स तक PDF फॉर्म में अवेलेबल हैं। तो आप इस वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं। इसका लिंक भी हम लोग आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे और इससे आप अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी कर सकते हैं। और यहाँ पे क्लास 1 से लेके क्लास 12 तक के सारी क्लासेस के लिए सिलेबस प्रोवाइड किया गया है, सब कंटेंट प्रोवाइड किया गया है। ये हमारे सारे बोर्ड्स हैं जिसमें CBSE, NTSE, JEE, BITSET, NEET, CTET, ICAI, ISC, ICSE, ग्रेजुएशन कोर्स, सारे ही बोर्ड्स और कोर्सेज अवेलेबल हैं। और साथ में हमारे पास ये कुछ बुक्स के सॉल्यूशंस भी अवेलेबल हैं। आई होप आप हमारी वेबसाइट को ज़रूर चेक करोगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी और इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो पे एक बिग थम्स अप दीजिए ताकि हम ऐसी ही वीडियोस और आपके लिए बनाते रहें और आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते रहें। आज के लिए इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।